पुश बटन से ऑन ऑफ कैसे करने हैं। आपको कोई भी लाइट जो है आप कनेक्शन कर सकते हैं। सबसे पहले तो आपको चेंज ओवर चाहिए एक, ठीक है। उसके बाद ये दो बल्ब हैं आपके 220 वोल्ट, ठीक है। और उसके बाद पुश बटन चाहिए आपको, ठीक है। और कनेक्शन किस तरह करने हैं ये मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले आपने पुश बटन पे दो वायरें आपने लगा देनी है, सही है। दूसरी बार भी लगा देंगे। ये होगी पुश बटन में दो वायरें। उसके बाद आपके जो लाइट के कनेक्शन है वो करते हैं। ये इस मकसद के लिए इस्तेमाल हो सकता है कि आपने अगर दो लाइटें हैं आपकी, ठीक है, मिसाल के तौर पे आपके एक लाइट आपने ऑफ़ करनी है, एक ऑन करनी है, तो उसी पुश बटन से, एक ही पुश बटन से आप उस दोनों लाइटों को कंट्रोल कर सकते हैं, ठीक है। यानी कि एक बार आप पुश करेंगे तो एक ऑन हो जाएगी, दूसरी बार पुश करेंगे तो दूसरी ऑन हो जाएगी, पहले वाली ऑफ़ हो जाएगी। तो ये मैंने इसकी तारों के कनेक्शन कर दिए, ठीक है। और इसके नेगेटिव और पॉजिटिव दोनों के कनेक्शन कर दिए। उसके बाद इसमें आपको उस बटन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, यही पुश बटन, एक पुश बटन ही आपका काम आएगा, ठीक है। आपने इस तरह इसकी वायरें लगा देनी, ठीक है। और ये दो वायरें हमने एक साइड पे लगा दी, अलग अलग एक एक करके, ठीक है। और दूसरी जो दोनों वायरें हैं इनको हम आपस में जोड़ देंगे, ठीक है। इनको हम आपस में हमने ज्वाइन करना है इनको, ठीक है। तो इसके लिए ये हमने दोनों जोड़ दी और एक एक जो वायर है वो चेंज ओवर की एक एक साइड पे आएगी। और दूसरी साइड पे इसी तरह हमने दूसरी साइड से दो वायरें इसी तरह करनी है, ठीक है। वो निकाल के हमने दूसरी साइड शॉर्ट कर देनी है, यानी आपस में दूसरी साइड जोड़ देंगे, ठीक है। तो ये दूसरी साइड पे हमने इसकी वायर जोड़ दी, यानी कि इनको दोनों को शॉर्ट कर दिया, ठीक है। तो दोनों शॉर्ट हो गई। और हमारे पास ये एक वायर है और एक हमारा जो पुश बटन है उसकी एक वायर A2 पे हमने लगाई हुई है, ठीक है। A2 जहाँ लिखा होगा A2 पे कॉइल पे, और दूसरी वाली जो ऊपर जो हमने शॉर्ट किया है, एक साइड से सर्किट शॉर्ट किया है, उसके साथ हम इसको मिला देंगे। ये हमने उसके साथ जो शॉर्ट सर्किट किया था दोनों उसके साथ मिला देंगे। फिर उसके साथ एक जॉइंट करेंगे मेन 220 वोल्ट की न्यूट्रल, और ये फेस जो है हम यहाँ पे दे देंगे, यहाँ पे फेस देंगे, ये न्यूट्रल, ठीक है। अब इसको स्टार्ट करते हैं। ये आपस में शॉर्ट हो रहा है शायद, तीसरी
ये अलग करेंगे। ठीक है, ये देखें, एक ही पुश बटन से आप जब इसको पुश करेंगे तो एक ऑन हो गया, फिर पुश किया दूसरा ऑन हो गया। इसी तरह देखें, जैसे जैसे पुश करते रहेंगे, एक बार पुश करेंगे तो एक साइड वाला जलेगा, दूसरा पुश करेंगे तो दूसरी वाला जलेगा और पहले वाला बंद हो जाएगा। तो इसको आप इस्तेमाल कर में लेके आ सकते हैं। जैसे घर की कोई लाइट आपने 2 लाइटें हैं वो एक ही साइड पे करनी है, तो आप इस तरह आपको उसके कनेक्शन करके कर सकते हैं।